नमामि देवी नर्मदे। दोस्तों दर्शन कर सकते हैं माता रानी के। बहुत ही सुंदर नज़ारा है। माता रानी के दर्शन कीजिए, सारे पापों कष्टों का निवारण होगा। और आज इतनी तेज बारिश हुई कि देख सकते हैं कितना कचरा जो है ये ऊपर से नीचे की तरफ जा रहा है। बहुत तेज बारिश हुई जिसके कारण सारा पानी एकदम मटमैला हो गया है। माता रानी के आशीर्वाद कहीं ना कहीं इनको आगे ले जाएंगे, तो आपको भी ले जाए। जय हो माई की। चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करें ताकि आपको डेली दर्शन कराता रहूं। कमेंट बॉक्स में जरूर नमामि देवी नर्मदे लिखें। जय हो माई।